देखो यार, मन तो नहीं करता इतना अच्छा पानी छोड़ के, लेकिन क्या करे भाई, घर से जाना पड़ता है। अगर नहीं गए, अगर 10 दिन घर पे रह लिया तो घर वाले ताने मारना स्टार्ट हो जाते हैं। भाई तू लोफर है, तेरी शादी नहीं होगी, कौन तुझे लड़की देगा, तू काम नहीं करता, ये नहीं करता, वो नहीं करता। तो भाई काम तो करना पड़ेगा, अपना घर बनाने के लिए अपना ही घर छोड़ना पड़ता है भाई, नहीं तो घर वाले ताने मारते हैं, वो भी गर्म कर करके भाई। तो फिर आगे का व्यू मैं आपको बाद में दिखाता हूँ। अभी मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ, मुझे 2 किलोमीटर पैदल आना पड़ता है। तो बाय बाय।